वेलकम बैक टू माई चैनल। आज को हम बताने वाले कैसे हम पुलिस की कार को चीट कोड दे सकते हैं। अपने टाइटल तो देख ही रहे हो। पहले बताता हूँ पुलिस का कार का चीट कोड। उससे पहले नए हो तो लाइक करो और नए हो तो सब्सक्राइब भी करो, और आज का वीडियो को टाइटल भी कमेंट करो क्या बना है। इसलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहले मैं रखूँगा 100। गाइस थोड़ा वॉल्यूम कम करता है। 100 पे ऐड देखने पड़ते हैं। ऐड देखने के बाद मिलता ऐड पूरी हो चुकी गाइस, और ये देखे पुलिस की कार और एक पुलिस की कार है, वो बताऊंगा मैं, पर पहले इसकी टेस्ट ड्राइव आपको बताऊंगा। और ट्रक भी ऐड हो चुका है। आप बोलो ट्रक ऐड हुआ है, दिखाता हूँ, सब दिखाऊंगा। ट्रक और थोड़े बहुत ऐसे चीट कोड है जो कि न्यू भी आ सकते हैं। ये देखो गाइस क्या चल रही है। बोलो कत्ताई जहर लुक। बोलो तो इस गाड़ी से ऐसे लगता है कि सच में हम पुलिस तो बन गए। पुलिस बनने का बहुत शौक चला। ये लड़की साली खेबड़ी। जो MC स्टैंड के फैन जल्दी जल्दी लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बता देना। एयरपोर्ट की साइड आ चुके, इधर आपको सब कलेक्शन बताने वाला जो न्यू आए सब। ये पहली पुलिस की कार थी। ये देखिए इतनी शानदार और मस्त पहली पुलिस की कार। इसकी स्पीड टेस्ट भी बताऊंगा मैं। ये देखो गाइस फुल स्पीड में मैंने भागाना चालू कर दिया है। ये देखो गाइस आगे जा रहे हैं गाड़ी, जा रहे। अब ब्रेक लगाना पड़ेगा। स्पीड भी अच्छी खासी है गाइस, बोले तो कतई इधर स्पीड है। टॉप सीक्रेट ऑफ कार दिस वन। आपको लगा टॉप सीक्रेट क्यों बोला? क्योंकि ये कार फुल सीक्रेट है। मतलब भाई समझ सकते हो कितनी सीक्रेट हो सकती है गाइस। इसलिए जल्दी जल्दी सब्सक्राइब और लाइक करिए। जिसने नहीं लाइक किया है फिर से लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और ऑल सबको सेंड कीजिए ये वीडियो। ये देखो गाइस ये नॉर्मल अब बड़ी वाली दिखाऊंगा मैं। 101 पे दूसरी बड़ी वाली पुलिस की कार अच्छी है, जिसको हम हाफ रेंज रोवर भी बोल सकते, क्योंकि हाफ रेंज रोवर और फॉर्च्यूनर जैसा और MG हेक्टर जैसी बनाई है। चलो चलते हैं। ये देखो ये भी चलने में उतनी ओपी है, पर उससे भी ज़्यादा ओपी वो पुलिस की कार दिख रही है ना, उससे भी ओपी है मेरे को लगे। क्योंकि इससे मेरे को ना थोड़ा सा ना फुल फील आ रहा है, क्योंकि मैं पुलिस की कार चला रहा हूँ। उससे इतना फील नहीं होता है मैं पुलिस की गाड़ी चला रहा हूँ। इससे तो फुल फील ही होता है, क्योंकि इसकी हेडलाइट सब सेम है। और बोले तो फुल पुलिस के कपड़े चाहिए थे। फिर हमारा कैरेक्टर बोले तो पुलिस किसकी नहीं सुनते, बोले तो कत्ताई है। देखो गाइस ये देखो, ये ब्रिक ये देखो। और ऐसे बहुत कुछ चीट कोड बताने वाला हूँ मैं। और देखे हमारे बुगाटी का चीट कोड, ऑल चीट कोड बताने वाला हूँ। ये बुगाटी का चीट कोड है, अपने ओपी वाले बुगाटी का चीट कोड देखो। इसकी भी स्पीड टेस्ट दिखाएंगे, सब कार की स्पीड देखेंगे। लास्ट में आपको ट्रक की चीट कोड बताने वाला हूँ। बोले तो ट्रक कोबरा बाइक भी आ चुकी है, पर कोबरा बाइक को मैं नहीं दिखाने वाला हूँ चीट कोड, वो दिखाने वाला है हमारे रोशन गेमिंग। बोले तो आगे मिलता हूँ गाइस। आ चुका हूँ फिर से आगे तक। और आपको पता ही होगा ZX टैमर का ZX टैमर का चीट कोड 400 नहीं पता था, मैं बता देता हूँ। ये देखो गाइस निंजा का, बोले तो कत्ताई जहर न्यू निंजा है। ये देखो चलती भी दमदार है। और निंजा H2R का भी बताऊंगा चीट कोड, वो भी अभी आएगा इस बाइक के बाद। इसकी स्पीड टेस्ट भी बहुत अच्छे है। ये देखो गाइस ब्रेक लगा दिया, फुल स्पीड में भगती है गाड़ी। मतलब ZX 10R तो प्रो ही है, पर निंजा H2 का लुक थोड़ा प्रो लगता है। ये देखो भाग रहे गाइस।
गाड़ी भाग रही है। ब्रेक गाइस, ओ भाई साहब, इस ब्रेक के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब फिर से कर दीजिए और कमेंट कीजिए। सबसे बड़ा रिकॉर्ड बनाना है कमेंट में। हिंदी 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 ओपी प्रो लिखो। हिंदी ओपी प्रो लिखो। अब बताने वाला H2R का कोड। ये देखो, निंजा H2R कावासाकी। देखो, ये भी बहुत दमदार चल रही है। और हम फॉर्च्यूनर का भी कोड बताएंगे, चीट कोड। ये देखो, पहले ये क्या चलती है, मक्कर के जैसे ये चलती है। वही तो कत्ताई जहर चलती है। इसका इंडियन करेंसी में प्राइस भी बहुत है गाइस। बोल तो पूरा घर चला जाएगा मेरा लेने में। हाँ, फॉर्च्यूनर का बताने वाला हूँ मैं, चीट कोड। अरे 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 अरे, एल लग गए, बोले तो एल लग गए। अब बताने वाला फॉर्च्यूनर का। ये देखो, फॉर्च्यूनर का चीट कोड। इसके बाद वन एंड ओनली वन पीस का बताने वाला, जिसके लिए आप तड़प रहे थे। फॉर्च्यूनर की स्पीड टेस्ट बोले तो कतई दे रहे, पर समझ जाओ बहुत है उसकी भी, फॉर्च्यूनर की भी। अबे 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 यार, बार बार ही हग रहा हूँ मैं गाइस। ये देखो, हैक कर रहा हूँ इस गाड़ी को। कैसे हैक करके मेरे को भी नहीं आता ये भाई। ये देखो गाइस, अब मैं बताना ओनली वन एंड वन ट्रक का चीट कोड। 112 फिर से 12 आ जाएगा आपका ट्रक। इसकी स्पीड टेस्ट दिखाने के बाद आपका मन तारा बोलो तो तारा हो जाएगा। स्पीड में तो बहुत अच्छी भागती है देखो, पर इतनी अच्छी नहीं भागती जितनी की चाहिए थे। पर जो चाहिए वो तो मिलेगा ना, ट्रक मिलेगा ना, ट्रक गाइस। और क्या चाहिए? और कुछ कमेंट कर देना क्या क्या तो आपको चाहिए। रोशन गेमिंग वो भी मेरे को बता देंगे, जो जो चाहिए आपको मेरे को कमेंट में बता देना है। रोशन गेमिंग वो बता दूंगा, उसकी वीडियो सेपरेट डालने को, नहीं तो मैं डालूँगा। अरे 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 अरे, हक दिया। आज की वीडियो में इतने। वीडियो पसंद है तो बाय एंड टेक केयर।